अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, स्वागत है आपका स्मास किचन में। तो आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी ठीक होंगे। तो चलिए आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं। आज हम बनाने वाले हैं चॉकलेट केक। तो चलिए इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी पहले हम वो देख लेते हैं। चलिए, तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर 2 कप मैदा ली है, 1 कप पाउडर चीनी, मैदा को हमने छान लिया है, और 1 कप से थोड़ा सा कम ऑयल, और 7 अंडे, आधा कप कोका पाउडर, आधा कप पाउडर चीनी, 1 टीस्पून बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, और 2 टीस्पून वनीला एसेंस, और 1 टीस्पून कॉफ़ी ली है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले हम यहाँ पर गर्म पानी में ये कॉफ़ी डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर आधा कप के करीब गर्म पानी लिया है, ये कॉफ़ी डाल देंगे, और इसी के साथ डाल देंगे ये कोका पाउडर, और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए कॉफ़ी और कोका पाउडर दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर दिया है, लम्स आप एक भी ना रहने दें। चलिए, तो इसे रखेंगे हम एक तरफ और बाकी की चीज़ों को हम देख लेते हैं। तो ये देखिए हमने अंडों को फोड़ लिया है और जर्दी अलग कर दी है और इसकी सफ़ेदी को अलग कर दिया है। तो सबसे पहले हम जर्दी को फेंट लेंगे। चलिए, तभी ये जर्दी को हम थोड़ा सा फेंट लेते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं फेंटेंगे, बस थोड़ा ही फेंटेंगे। चलिए, तो ये अंडे की जर्दी को थोड़ी देर फेंटने के बाद में हमने कुछ सेकंड ही फेंटा है इसे। अब इसमें हम डालेंगे ये पाउडर चीनी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये चीनी डालकर भी अच्छी तरह हमने इसे मिक्स कर लिया है। फेंटना हमें इसमें इतना है कि बस ये सारी चीज़ें जो हम डालते जा रहे हैं वो अच्छे से मिक्स होती जाएं। अब इसमें डाल देंगे ऑयल और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए, तो ये ऑयल भी अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अब मशीन को हम रखेंगे एक तरफ और इसमें हम डालेंगे मैदा। अब ये मैदा में हम डालेंगे 1 टीस्पून बेकिंग सोडा। तो मैदा को हमने पहले से छान के रखा है, और ये बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर जो है इसे भी हमने पहले ही छान लिया था, और ये बेकिंग पाउडर डाल देंगे। और मैदा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा आप अच्छे से छान कर ही लें, और अगर आप छान कर नहीं लेते हैं तो जब आप अंडे में इसे डालें तो छान कर आप डालते जाएं। तो ये तीनों चीज़ों को हम कर लेंगे पहले अच्छे से मिक्स। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद में अब ये थोड़ी थोड़ी मैदा इसमें डालते जाएंगे और इसे अच्छे से करते जाएंगे मिक्स। मैदा डालते डालते ये डो हो गया है थोड़ा सा टाइट। तो अब इसमें हम ये डाल देंगे कोका पाउडर, और कॉफ़ी का जो हमने घोल तैयार किया है ये डाल देंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा डालते जाएंगे इसे भी। अब इसे हम पूरा डाल देंगे, ये देखिए इस तरह, और ये बची हुई मैदा को भी इसमें डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो ये देखिए सारी चीज़ों को कर लिया है अच्छे से मिक्स। अब इसमें हम डालेंगे वनीला एसेंस। चलिए, तो ये सारी चीज़ें तो हो गई हैं अच्छे से मिक्स, इसे रखेंगे हम एक तरफ, और ये अंडे की जर्दी को लेंगे और ये पाउडर चीनी। तो ये अंडे की जर्दी को पहले हम अच्छे से फेंट लेंगे। अच्छी तरह फेंटने के बाद में अब इसमें हम डालेंगे ये पाउडर चीनी, और थोड़ी थोड़ी पाउडर चीनी डालते जाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। पाउडर चीनी को हमने पूरा डाल दिया है। अब इसे हम इतना फेंटेंगे कि ये क्रीम की तरह हो जाए। तो बस इसे इस तरह फेंटते जाएंगे। तो ये अंडे की सफ़ेदी और चीनी को हमने फेंट लिया है। तो ये जो केक का बैटर हमने बना कर रखा है, अब इसमें हम डालेंगे ये सफ़ेदी। तो थोड़ी थोड़ी डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। तो ये देखिए ये सारी चीज़ों को कर लिया हमने अच्छे से मिक्स। अब एक बड़ा सा केक टिन लेंगे और उसमें हम डालेंगे ये बैटर। तो ये बैटर को हम डालेंगे केक टिन में। तो केक टिन ये पहले से ही तैयार था, इसमें हमने पहले से ऑयल लगा के रखा था और ऊपर से सूखी मैदा छिड़क दी थी। तो ये केक टिन आप पहले से ही तैयार करके रखें, और फिर हमने इसमें केक का बैटर डाल दिया। चलिए, तो अब इसे हम रखेंगे बेक होने के लिए। तो एक मोटे तले के गंज में हमने नमक को बिछा दिया है और ऊपर से स्टैंड रख दिया है, और मीडियम टू हाई फ्लेम पर रखकर 8 से 10 मिनट इसे प्री हीट कर लिया है। अब इस पर रखेंगे हम केक टिन। चलिए, तो ये केक टिन को हमने रख दिया है, इसे हम ढक देंगे, और गैस की फ्लेम को करेंगे मीडियम से थोड़ा सा स्लो पर, और इसे हम 30 से 40 मिनट बेक होने देंगे। तो ये देखिए केक अच्छी तरह बेक हो गया है। अगर आपको लगे कि केक अच्छे से बेक नहीं हुआ है और अंदर से कच्चा है, तो फिर आप एक टूथपिक लें और टूथपिक को इस तरह डालें। ये देखिए अगर ये क्लीन आती है तो समझिए कि केक अच्छी तरह बेक हो गया है। तो ये देखिए केक अच्छी तरह बेक हो गया है। अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए केक अच्छी तरह ठंडा हो गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे, और अगर केक किनारों पर थोड़ा चिपका हुआ है तो फिर एक नाइफ से आप इसे लूज करके और निकाल लें।
तो यहाँ पर हम एक प्लेट लेंगे। तो ये देखिए चॉकलेट केक बनकर तैयार है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही यमी ये केक बना है। आप चाहें तो इस पर क्रीम लगाकर और इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं, या फिर आप इसे इसी तरह सर्व कर सकते हैं। तो हम इसे इसी तरह सर्व करेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट केक बना है, आप इसे जरूर बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए केक को हम काट कर भी दिखा देते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बना है। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट ये केक बना है, बहुत ही स्पंजी ये केक बना है। तो आप इसे बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसे अपने बच्चों को बना कर दें, ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।